ये हेल्दी एंड क्रीमी दही सैंडविच बनाना बहुत ही ज्यादा इजी है। आप यहाँ पे कितने भी वेजिटेबल यूज कर सकते हो एंड कोई भी, मैंने यहाँ पे रेड कैबेज लिया है, आप नॉर्मल कैबेज भी यूज कर सकते हो। सबसे पहले तो दही को मसलिन क्लॉथ में डालकर उसका सारा एक्सेस पानी निकाल लेंगे। देन वो दही को एक बाउल में डालकर उसमें चीज ग्रेट करेंगे। देन उसमें रेड चिली फ्लेक्स, ओरिगेनो, ब्लैक पेपर एंड पार्सले डालकर कैबेज डालेंगे एंड सॉल्ट डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड हमारी सैंडविच की फिलिंग रेडी है। फिर मस्त सा ब्रेड लेके उसके साइड्स कट करने हैं। आप यहाँ पे कोई भी ब्रेड ले सकते हो, बट और भी हेल्दी बनाना है तो मल्टीग्रेन ब्रेड ही लेना। एंड फिर सैंडविच की फिलिंग को जनरस अमाउंट में स्प्रेड करके या तो टोस्ट करना है या तो ऐसे ही खाना है, बट ऐसे ही इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग लगता है। सो डू ट्राई इट।